क्या आप जानते हैं अगर कोई इंसान खराटे ले रहा होता है तो उसे सपना नहीं आता। सुनने में अजीब है ना। दरअसल जब हम सो रहे होते हैं हमारे दिमाग में दो तरह की नींद आती है, REM स्लीप और नॉन REM स्लीप। REM स्लीप वो होती है जब दिमाग सबसे ज्यादा एक्टिव होता है और उसी टाइम हम सपने देखते हैं। लेकिन जब कोई व्यक्ति तेज खराटे लेता है तो उसकी सांसें बीच बीच में रुकती हैं, जिसे कहते हैं स्लीप एल्पिना। ऐसा होने पर शरीर बार बार REM स्टेट में जाने नहीं देता, क्योंकि दिमाग को लगता है कि शरीर में सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है। इस वजह से खराटे लेने वालों की नींद टूट जाती है और दिमाग को सपने देखने का मौका ही नहीं मिलता। लंबे समय तक ऐसा रहे तो थकान, चिड़चिड़ापन और याददाश्त तक कम होने लगती है। तो अगली बार अगर कोई बोले आज सपना नहीं आया, शायद वो खराटे का शिकार है। ऐसा और दिमाग घुमा देने वाले फैक्ट के लिए सब्सक्राइब जरूर करें।